हेलो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हमारे पास आने वाला iPad 10 जनरेशन जो हमने अपनी फ्लिपकार्ट से मंगाया था बिग बिलियन डेज पे। वो हमें एक्चुअली 30,000 का पड़ गया था। तो हमने बिना देरी करे उसे जल्दी से मंगा लिया था। उसकी हमने ओपन बुक डिलीवरी रखे, तो सीधा मिलते हैं आपसे जब डिलीवरी वाले भैया। सो गाइस, डिलीवरी वाले भैया तो आ चुके थे, पर हमारी जो वो मैंने वीडियो बनाई थी वहाँ पे उसका साउंड करप्ट हो चुका था, तो मैं बाद में वॉइस ओवर डाल रहा हूँ इस वीडियो पे। पहले भैया वो बॉक्स खोल रहे थे। हमारा iPad निकलते हुए जैसे ही स्क्रीन खुलती है, तो भाई आपको पहले ही जैसे ही iPad खुल जाता है आपको इसकी एक एक चीज़ चेक कर लेनी है। पहले ये सील देखते हैं, ये अगर सील टूटी होती है ना तो इसे iPad लेते नहीं है। वो भैया को OTP नहीं बताना होता जब तक आप iPad देख ना लेते पूरे। आप देख सकते हैं ये iPad हमारा भाई, इसमें A14 बायोनिक चिप आती है जो कि गेमिंग के लिए एकदम बेड एज है। ये आपको BGMI की गेमिंग के हिसाब से 60 FPS बिल्कुल स्मूथ प्रोवाइड कराता है। ये आप पन्नी खोलते हुए भाई आपको अभी इसकी सारी कंडीशन चेक कर लेनी है। हमने तो चेक कर ली थी, और फिर हम इसे अंदर ले आते हैं। हम देखते हैं। नमस्ते भाई, सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी लैंग्वेज स्टार्ट कर लेनी है। मैंने इंग्लिश कर ली, अपनी कंट्री स्टार्ट कर ली है, मैंने इंडिया कर ली। जो मैं करता जा रहा हूँ आपको बस यहाँ करना है। कोई भी स्टार्ट करना है तो आपको सेटअप विदाउट एनी अनदर डिवाइस करना है। आपको कोई और लैंग्वेज चाहिए तो यहाँ पे कीबोर्ड पे कोई और लैंग्वेज चाहिए तो वो बता सकते हैं। और यहाँ पे अपना वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। मैं अपने वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। भाई मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है। कनेक्ट होते के साथ ही ये कुछ 2 सेकंड्स लेगा, देख सकते हैं आप। इट मे टेक अ फ्यू मिनट्स टू एक्टिवेट योर iPad। भाई जैसे ही आपको यहाँ पे आना, आपको ना सीरियल नंबर भी दिखेगा। सीरियल नंबर पे जाके ना आपको एक iPad कवरेज चेक माई iPad करके एक वेबसाइट होगी गूगल पे, उस पर जाके ना अपना iPad का सीरियल नंबर डाल देना। वो पता लग जाएगा आपको आपका iPad कब एक्टिवेट हुआ है। आप यहाँ पे डाटा एंड प्राइवेसी ये कंटिन्यू कर देना। आपको यहाँ पे सेट योर iPad, आपके पास अगर अपने बच्चों के लिए ले लो तो बच्चों के लिए, नहीं खुद के लिए ले लो तो खुद के लिए। यहाँ पे आपको आगे करके टच ID लगा लेनी अपनी, अलग अलग करके लगानी है आपको। कंटिन्यू करना। कवर टॉप बटन। अच्छा, अब आपको हर तरफ से अपनी उंगली लगानी है iPad। ऑलमोस्ट डन। जैसे ही आपका यहाँ पे डन हो जाएगा तो आपको अनदर फिंगरप्रिंट करना है तो कर देना, नहीं सेटअप लेटर। आपको अपने iPad का पासवर्ड डाल देना है। फिर यहाँ पे अनदर मतलब आप पे अगर पुराना डिवाइस का वाईफाई लेना मतलब डाटा लेना चाहते हो तो ले लेना। फिर आगे करना है। आगे करके यहाँ आपको अपनी Apple ID हो तो आप पे डाल लेना, नहीं तो बना लेना। मेरे पे नहीं थी तो मैंने बना ली। जैसे ही आप ओके करोगे वहाँ पे जाके फिर आप ये सारे ऐप लोड करने लग जाएगा जो एप्पल में शुरू से ही आता है। देख सकते हैं मैसेज, वैसे सॉन्ग्स। अब आपका आएगा। आपको iPad ऑटोमेटिकली अपडेट करना है, नहीं करना। हमें ऑटोमेटिकली अपडेट भाई कुछ ज़्यादा बिग्स आ जाते हैं, इसलिए हमने सेटअप लेटर कर दिया। मतलब अपडेट आने के 1-2 महीने बाद ही करना होता है भाई अपडेट, नहीं तो बहुत ज़्यादा ग्लिचेस आते हैं तो आपको नहीं पता लगता। आपको श्री सेटअप करनी है अपनी। हे श्री, हाउस द वेदर, ये हो गया। हे श्री, सेंड ए मैसेज, हो गया। हे श्री, सेट ए टाइमर फॉर 3 मिनट्स। हे श्री, गेट डायरेक्शंस होम, हो गया।
हे श्री प्ले सम म्यूज़िक हो गया। तो भाई यहाँ पे आपकी श्री सेटअप हो चुकी है। अब आपको बता देना इम्प्रूव एंड श्री डिक्टेशन, ये तो आपको नोट नाउ कर देना है। स्क्रीन टाइम, अगर आप अपने स्क्रीन का टाइम देखना चाहते हैं, मतलब आपको इतने ही घंटे चलाना है, तो आप कर देना। अब मैंने तो भी कंटिन्यू कर दिया है। आपको कौन सा मोड लेना है, डार्क, लाइट या पैनल एनालिसिस। अगर आपको अपने आईपैड के एनालिसिस चाहिए तो ऐप एनालिसिस कंटिन्यू कर देना। हमने तो डोंट शेयर करनी थी। आप मुझे तो डार्क मोड चाहिए था, मैंने यहाँ पे डार्क मोड कर दिया है, तो आपका आईपैड यहाँ पे सेटअप हो चुका है। तो बस भाई आज की वीडियो में यही था। मिलते हैं आपको नई वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब। और भाई